हेलो फ्रेंड, मैं आज Asus ROG Zephyrus GA14 मॉडल GA401I इस मॉडल में SSD और रैम कैसे अपग्रेड कर सकते हैं, चलिए इस वीडियो में देखते हैं। मैं SSD एंड रैम चेंज नहीं कर रहा हूं, बस आपको बता रहा हूं कि आप कैसे अपग्रेड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में देखते हैं।